Assalamu alaikum and very good morning to everyone. Welcome to Raja Vikas YouTube channel. आज मैंने सोचा मेरे पास ये जो मेरा रूफ टॉप है मोमटी, यहाँ पर मेरे पास कुछ जगह थोड़ी सी बाकी है। ये इसके नीचे इट्स अ शेडिड एरिया, ये वाला। तो इस जगह पे मैं चाह रहा हूँ कि कुछ मैं नेस्ट बॉक्सेस लगा दूँ। सो वो मैं आज लगाने जा रहा हूँ। सो आई थॉट कि ये नेस्ट बॉक्स में अगर लगा देता हूँ तो बर्ड्स यहाँ पे बड़े अच्छे तरीके से नेस्टिंग वगैरह कर सकेंगे। सो अगर यहाँ पे ये कामयाब रहता है तो फिर मैं आगे ये जो मेरे पास एरिया है लंबाई के रुख में ट्यूबलाइट के साथ साथ देखने में यहाँ पे भी लगाऊंगा। सो मेरे पास 3 नेस्ट बॉक्सेस हैं जो मैं आज यहाँ पे लगाने जा रहा हूँ। सो लेट्स सी। इसके लिए जो चीज़ें मुझे चाहिए होंगी, एक तो ये तार है, ये सरिया बांधने वाली तार कहलाती है, और ये इसके अलावा कुछ नेल्स हैं जो मुझे ज़रूरत पड़ेंगे। सो आई विल यूज़ देम एज़ वेल। इस तरह से कीलें मैं यहाँ पे लगा चुका हूँ जो मुझे चाहिए, और फिर अब मैं यहाँ पे बॉक्सेस को फिट करूँगा। अब मैंने इस तरह से ये जो तार है इन सब नेल्स के इर्द गिर्द इनकी लंबाई के रुख में बांध दिया। सो अब मैं बॉक्सेस यहाँ पे हैंग करूँगा। पहला बॉक्स मैंने लगा लिया। बेसिकली ये वो बॉक्सेस हैं जो मेरे पास पहले, क्योंकि बर्ड्स हुआ करते थे तो मैंने उन्हें यूज़ किया है। बेसिकली जो मेरे यूज्ड बॉक्सेस थे, तो ये मैंने पहले इनको मेरे पास फालतू पड़े हुए थे तो मैंने सोचा इनको क्यों ना कि इस जगह पे मैं यूटिलाइज़ कर लूँ। सो ये मैंने जगह चूज़ की है, और अभी मेरे पास 2 बॉक्सेस और हैं जो मैं यहाँ पे लगाने जा रहा हूँ। सो लेट्स सी कि वो कैसे रहते हैं। सो फार आई एम हैप्पी टू सी दैट कि एक बर्ड के लिए एक अच्छा सा घर बन गया जिसमें कि वो अपनी ब्रीड वगैरह कर सकता है इफ़ यू वांट टू। ऑलराइट, सो स्टे विद मी। और ये आज का जो प्रोजेक्ट है इट्स ऑलमोस्ट डन नाउ। मेरा ख़्याल तक तकरीबन मुझे 1.5 घंटा लगेगा, लेकिन ये ऑलमोस्ट 1 घंटे में काम ख़त्म हो गया। इट वाज़ प्रीटी सिंपल, और कोई मैंने फिनिशिंग का इतना ख़ास ख्याल नहीं रखा। तो जस्ट मेरा मकसद ये था कि ये जो यूज्ड बॉक्सेस खाम खा के फ़जूल अंदर पड़े हुए हैं, डंप हुए हुए हैं, तो क्यों ना इन्हें बाहर लगा दिया जाए ताकि ये बर्ड के नेस्टिंग के काम आ जाएँ। ये जो बाहर के बर्ड होते हैं जो कि वाइल्ड बर्ड्स हैं। तो लेट्स सी इसकी क्या प्रोग्रेस रहती है, वो मैं गाहे बगाहे आपसे शेयर करता रहूँगा। सो एट लीस्ट वी हैव मैनेज टू हैव फ्यू हाउसेस फॉर बर्ड्स। सो लेट्स सी ये एक्सपीरियंस कैसा रहता है। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा और खुश रहिए। टेक केयर, गुड बाय एंड अल्लाह हाफिज़।